गाइस आज का चैलेंज बहुत ही खतरनाक होने वाला है क्योंकि आज हम करने वाले पानी पूरी चैलेंज और इस चैलेंज में सबसे ज्यादा पानी पूरी खाने वालों को 10 लाख रुपए कैश दिया जाएगा। तो चलिए देखते हैं सबसे ज्यादा पानी पूरी कौन खाता है। पर उससे पहले इस वीडियो को लाइक करना और जिन लोगों ने पहले से सब्सक्राइब कर रखा है उनको दिल से सलाम, और जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर। दोस्तों यहाँ पर चैलेंज स्टार्ट कर दिया गया, लेकिन इस चैलेंज का नियम कुछ ऐसा है। इनके सारे टीम वालों को पता नहीं कि कौन कितना पानी पूरी खाएगा, क्योंकि सब एक दूसरे से ज्यादा खाने की कोशिश करेंगे। पर ये भाई साहब सिर्फ 37 पानी पूरी खा पाते हैं और दूसरे नंबर वाले 47 और तीसरे नंबर वाले 30 पानी पूरी और चौथे नंबर वाले 25 पानी पूरी खाए थे। और लास्ट में ये भाई साहब सिर्फ 37 पानी पूरी खाते हैं। इसके बाद सारे के सारे टीम मेंबर को एक साइड खड़ा कर दिया जाता है और फाइनली विनर को अनाउंस करने का टाइम आ गया है। इस चैलेंज के विनर है विक्रम भाई और इन्हें 10 लाख रुपए कैश दिया जाता है।